हाय गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसकी चारों नट को मैंने खोल रखा है और वाशर को भी मैं निकाल देता हूं। अब एक यहाँ पे मैं मार्किंग मार लूँगा। इसमें मार्किंग करने का मतलब ये होता है कि इसका जो सेट होता है वो सही सिस्टम से बैठाने के काम आता है। एक ये मार्किंग मैंने लगा दिया है। ये और इसका इधर से ये बहुत ज़रूरी होता है दोस्त। अब इसके बाद मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के लिए हमें हल्का सा इसको ठोकना पड़ेगा। हाय गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं सीरीज से इस फैन को चला रहा हूँ। ये देखिए इसकी आवाज़, स्पीड भी सही नहीं है और आवाज़ भी सही नहीं है। अब मैं इसको रिपेयर करूँगा। इसका बूस और साफ ख़राब होने के कारण ये ऐसी आवाज़ आ रही है। इसको हम अभी सीरीज में चला रहे थे। अब देखिए मेन में ये रुक जा रहा है। ये मेन में रुक जाने का कारण ये है कि मैग्नेट जो होता है इसका परफेक्ट बन जाता है, जिसके कारण ये रुक जाता है। चलिए गाइस, मैं देखता हूँ इसको।